एहसास बन के दिल में कभी महसूस नहीं की। अब तो दिन ही थोड़े रह गए। इस खुश्क दिल के साथ मेरी मौत ना आए, इस जहालत पर मेरी मौत ना आए। मैं तुझे पहचान के तेरे पास आऊँ, तेरे इश्क में डूब के मैं तेरे पास आऊँ। यही आप बच्चों से चाहते हैं। एक अंसारी नौजवान घोड़े को दौड़ाता हुआ हज़रत अबू उबैदा के पास आया। कहने लगा, अबू उबैदा, जा रहा हूँ अल्लाह के नबी से मिलने, कोई पैगाम है तो दे दो। सोचो तो सही,